RS 200 के इंजन से भी आवाज आ रही है कुछ इस प्रकार। हेलो गाइस, दिस इज सत्यम प्रो 46 और ये खड़ी RS 200 और भाई इसके इंजन से पता नहीं कुछ आवाज आ रहा है। सुनो एक बार, आवाज सुनाई दे रही है आपको? शायद से क्रैंक का आवाज हो सकता है या ब्लॉक पिस्टन का। उसका सॉल्यूशन निकालते हैं हम लोग। भाई मेरी बाइक के इंजन से आवाज आ रही है, अब मेरे को कंफर्म नहीं है ब्लॉक पिस्टन का आवाज है क्रैंक का। आपके साथ भी कभी ऐसा प्रॉब्लम हुआ हो तो मुझे कमेंट में बताएं कि किस चीज का आवाज है। थैंक यू।